ये देख रहे हैं ना आप, ये आवाज़ चेक कर रहे हैं ना, ये आधे सर की दर्द होती है, ये आधे सर में दर्द शुरू हो जाती है, ये रेटली की आवाज़ है। सर ये घर बैठे इसका मसला हल कर देता हूँ आपको। ये DW40 देख रहे हैं, ये सिलेंडर है और ये देखिए ये जंग भी लगा हुआ है। इसको आपने ऐसे स्प्रे कर और उसके बाद आपने इसको 2-3 दफ़ा प्रेस करना है तो ये आवाज़ खत्म हो जाएगी। दूसरे केस में मेरी गाड़ी का इंजन की साइड पे जो क्लच वायर है ना सर, इसमें से भी आवाज़ आ रही थी, तो आपने इसको DW40 क्लच वाली साइड पे यहाँ पे होता है पुली होती है, उसको भी अच्छी तरह कर देना है। यकीन करें ज़िंदगी में सुकून आ गया। आप ये नोट कर रहे हैं, अब गाड़ी का रूम साउंडलेस हो गया है। वर्कशॉप लेके जाएंगे, वो हो सकता है इसमें किसी सिलेंडर का मसला है, ये भी कह सकता है सर क्लच वायर चेंज करवा लें।